दोस्तों आज हम अचार बनाने की बहुत ही आसान विधि देखेंगे। इस अचार को मैंने फ्रीज में रखा है, इसलिए कम से कम तेल का इस्तेमाल किया है। अगर आपको अचार बाहर रखना हो तो आपको तेल की मात्रा डबल से भी ज़्यादा करनी पड़ेगी। अचार को फ्रीज में रखने के दो फायदे हैं। एक तो हम अचार कम से कम तेल में बना सकते हैं और ये लंबे समय तक ताज़ा रह सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं बनाना बहुत ही आसान विधि से अचार रेसिपीज़। मिक्स अचार बनाने के लिए हमें चाहिए 1 किलो गरमर, 2 किलो राजापुरी केरी, 250 ग्राम हरी मिर्च, 200 ग्राम आंवला। गरमर में मिट्टी बहुत ही लगी होती है तो इससे अच्छे से साफ करना ज़रूरी है। तो यहाँ मैंने गरमर, राजापुरी केरी, हरी मिर्च और आंवला को अच्छे से धोकर पोंछ लिया है, क्योंकि इसमें पानी की मात्रा बिल्कुल भी नहीं रहनी चाहिए। आंवला को मैंने कुकर में पानी और स्टैंड रखकर 1 विसल होने तक पका लिया था। और ठंडा होने के बाद बीज और कलियां अलग कर ली थी। नमक को भी हम सेक लेंगे, जिससे नमक में नमी की मात्रा बिल्कुल भी नहीं रहेगी। केरी के टुकड़े को मैंने एक बर्तन में निकाल लिया है, जिसमें हम मिर्ची के टुकड़े कर लेंगे। आंवला भी डाल देंगे और गरमर को भी छिलके निकालकर टुकड़े कर लेंगे। सभी को अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें बारी बारी सभी मसाले डालते जाएंगे। आधा कप सिका हुआ नमक, आधा कप मेथी दाना, आधा कप पीली सरसों के दाने, आधा कप राई की दाल, आधा कप मेथी की दाल जिसे मैंने दरदरा पीस लिया था, 1/4 कप दरदरी पीसी हुई सौंफ, 1/4 कप लाल मिर्ची पाउडर, 2 टेबलस्पून दरदरी कुटी हुई काली मिर्च, 1 टेबलस्पून हींग और 2 टेबलस्पून हल्दी डाल देंगे। 1 कप सरसों के तेल को धुआं निकलने तक गर्म कर लेंगे और तेल जब थोड़ा सा ठंडा हो जाए तब हम इसे मसाले के ऊपर डाल देंगे और तुरंत ही ढक्कन लगा देंगे। 5 मिनट हम इसे ढक्कन लगाकर ही रखेंगे और 5 मिनट के बाद ढक्कन निकालकर अचार को अच्छे से मिला लेंगे। मसाला और सारी सामग्री अच्छे से मिलने तक मिला लेंगे। और प्रेस करते हुए अचार को 2 दिन कढ़ाई में ही रखेंगे, लेकिन दिन में 2 से 3 बार अचार को ऊपर नीचे करना होगा और फिर से प्रेस कर ढक्कन लगाकर रख देंगे। केरी में से जो पानी छूटेगा उसे राई, मेथी और मसाला सोख लेगा। मेथी, राई और मसाले में भी खट्टापन आ जाएगा। 2 दिन के बाद अचार में फिर से 1 कप सरसों का तेल डाल देंगे। सरसों के तेल को भी धुआं निकलने तक गर्म करना है और जब तेल रूम टेम्परेचर पर आ जाए तब हम इसे अचार में डाल देंगे। तो यहाँ हमारा बहुत ही स्वादिष्ट मिक्स अचार तैयार है, जिसे आप एयरटाइट कंटेनर में रख कर फ्रीज में लंबे समय तक ताज़ा रख सकते हो। अगर आपको बाहर रखना हो तो आपको तेल अचार डूब जाए उतना डालना पड़ेगा। अब हम बनाएंगे भरवा लसोड़े का अचार। और भरवा लसोड़े बनाने के लिए हमें चाहिए आधा कप कद्दूकस की हुई कच्ची केरी। मैंने देशी केरी ली है जो ज्यादा खट्टी होती है। आप चाहे तो राजापुरी या लाडवा केरी भी ले सकते हो। नमक 3 टेबलस्पून। अचार में नमक की मात्रा नॉर्मली हम जो खाते हैं उससे थोड़ी सी ज्यादा रखनी होगी, नहीं तो अचार खराब हो सकता है। 1.5 टेबलस्पून काली मिर्च, 1.5 टेबलस्पून सौंफ, 2 टीस्पून हल्दी पाउडर, 40 ग्राम राई की दाल, 3 टेबलस्पून साबुत सूखा धनिया, 30 ग्राम साबुत सूखा काश्मीरी लाल मिर्च जिसमें से मैंने बीज निकाल लिया था, और 300 ग्राम लसोड़े। सबसे पहले मिक्सी जार में लाल मिर्च, नमक, हल्दी और सूखा धनिया डालकर महीन पीस लेंगे। अब उसी में राई की दाल, सौंफ और काली मिर्च डालकर थोड़ा सा पीस लेंगे, क्योंकि राई की दाल, सौंफ और काली मिर्च हमें दरदरी चाहिए।
पीसे हुए मसालों को एक बाउल में निकाल लेंगे और इस मसाले के ऊपर 1 टीस्पून हींग डाल देंगे। आधा कप गर्म किया हुआ सिंग तेल डालकर ढक्कन लगाकर 5 से 7 मिनट तक रहने देंगे। तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, नहीं तो मसाले जल सकते हैं। यहाँ हम लसोड़े में से बीज निकाल देंगे और ये काम हम पेपर के ऊपर करेंगे क्योंकि लसोड़े में बहुत ही चिपचिपापन होता है। लसोड़ों को तोड़कर इस तरह से हम बीज निकाल देंगे। चाकू पर थोड़ा सा नमक लगाकर बीज निकालेंगे, जिससे अंदर जितना भी चिकनापन होगा वह सब निकल जाएगा। उंगलियों पर भी थोड़ा सा नमक लगा देंगे, जिससे जब आप हाथ धोओगे तब चिपचिपापन आसानी से निकल जाएगा। इसी तरह हमने सभी लसोड़े से बीज निकाल दिए हैं। अब हमने जो मसाला तैयार किया है उसी में कद्दूकस की हुई कैरी डालकर अच्छे से मिला लेंगे। आप देख सकते हो कि साबुत सूखा मिर्च डालने से हमारे मसाले का कलर कितना अच्छा आया है और यकीन माने ये मसाला बहुत ही खुशबूदार और स्वादिष्ट बना है। इस मसाले को हम लसोड़े में स्टफ कर देंगे। इसी तरह हम लसोड़े में मसाला स्टफ करते जाएंगे और बोतल में रखते जाएंगे। जब लसोड़े का एक लेयर हो जाए तब हम उसके ऊपर थोड़ा सा मसाला भी डाल देंगे। इसी तरह हम सारे लसोड़े भरते जाएंगे। लसोड़े में मसालों का टेस्ट बैठने में 2 से 3 दिन लगेगा, तो आप इस अचार को 3 दिन के बाद खा सकते हो। अगर आपको इस अचार को फ्रीज में नहीं रखना है और बाहर रखना है तो अचार तेल में डूब जाए उतना तेल आपको इसमें डालना होगा। तो यहाँ हमारा बहुत ही स्वादिष्ट भरवा लसोड़ा का अचार तैयार है। अब हम मेथी वाला भरवा मिर्ची का अचार बनाएंगे और वो हम बिना तेल के बनाएंगे। तो मेथी वाला भरवा मिर्ची का अचार बनाने के लिए हमें चाहिए 3 टेबलस्पून नमक, 3 टेबलस्पून मेथी के दाने, आधा कप नींबू का रस, 2 टीस्पून हल्दी और 250 ग्राम मिर्ची। मिर्ची भी हमें इस तरह की लेनी है। मिर्ची को मैंने अच्छे से धोकर साफ कर लिया था। अब मिर्ची में हम इस तरह से बीच में कट लगा देंगे। सभी मिर्ची में इस तरह से कट लगा देंगे। अब नमक में हल्दी और 3 टीस्पून नींबू का रस डालकर अच्छे से मिला लेंगे। अब मिर्ची में इस तरह नमक वाला मिश्रण और थोड़े से मेथी के दाने स्टफ करेंगे। और इस तरह स्टफ करते हुए हम मिर्ची को बोतल में रखते जाएंगे। इसी तरह हमें सभी मिर्ची को स्टफ कर लेंगे। यहाँ आप देख सकते हो कि हमने सारी मिर्ची को स्टफ कर लिया है और बचा हुआ नमक वाला मिश्रण मिर्ची में डाल देंगे। नींबू का रस भी डाल देंगे और मिर्ची डूब जाए उतना पानी डाल देंगे। पहले पानी को हम अच्छे से उबाल लेंगे और बिल्कुल ठंडा होने देंगे और फिर इस पानी को हम अचार में डालेंगे। इस तरह उबला हुआ पानी डालने से अचार खराब नहीं होगा। अब बोतल को बंद करके एक बार मिला लेंगे, जिससे नमक और नींबू पानी के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगा। इस अचार को आप 3 दिन के बाद खाने में इस्तेमाल कर सकते हो। जब मिर्ची का कलर पीला हो जाए और मेथी भीग कर फूल जाए तब समझ लीजिए कि ये अचार खाने के लिए तैयार है। तो यहाँ हमारा बिना तेल वाला लेकिन लंबे समय तक चलने वाला मेथी वाला भरवा मिर्ची तैयार है। अब हम लाल और हरी मिर्ची का भरवा अचार बनाएंगे। तो इसके लिए हमें चाहिए हरी और लाल वाली 600 ग्राम मिर्ची। मिर्ची में से हम पीछे वाला हिस्सा निकाल देंगे और अंदर से बीज और नसें निकाल देंगे।
इसी तरह हमें सभी मिर्ची में से बीज और नसें निकालनी है। अब इस मिर्ची को साफ कपड़े पर फैला देंगे, जिससे मिर्ची में जितनी भी पानी की मात्रा होगी वह सब सूख जाएगी। 3 से 4 घंटे के लिए मैंने इसे पंखे के नीचे रख दिया है। अब हम मिर्ची में स्टफ करने के लिए मसाला तैयार करेंगे। तो इसके लिए मिक्सी जार में 40 ग्राम साबुत सूखा धनिया, 30 ग्राम सौंफ, 30 ग्राम राई, 50 ग्राम आमचूर, 2 टेबलस्पून हल्दी, 1 टीस्पून हींग और 40 ग्राम नमक डालकर महीन पीस लेंगे। मसालों को इस तरह हमें महीन पीसना है। तो यहाँ हमारा मसाला तैयार है और मिर्ची भी हमारी थोड़ी सी सूख गई है। अब एक बाउल में पिसा हुआ मसाला डाल देंगे, जिसमें 3 टेबलस्पून सरसों का तेल डालकर मिला लेंगे। सरसों के तेल को भी हमें धुआं निकलने तक गर्म करना है और फिर जब रूम टेम्परेचर पर आ जाए तब हम इसे मसाले में डाल देंगे। तेल डालने से मसाले में बाइंडिंग आ जाएगी। तेल और मसाला अच्छे से मिलने तक इसे हम मिला लेंगे। इस मसाले को अब हम मिर्ची में स्टफ कर लेंगे। मिर्ची में मसाला दबा दबा कर भरना है। इस मसाले से हमारा अचार बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। दोस्तों, अक्सर हम मिर्ची का अचार राई और धनिया की दाल के साथ बनाते हैं, लेकिन अगर आप मिर्ची का अचार इस तरह से बनाए गए मसाले से बनाएंगे तो आपका अचार बहुत ही टेस्टी बनेगा। इस तरह हमने सारी मिर्ची में मसाला स्टफ कर लिया है। यहाँ भी हमें सरसों का तेल चाहिए। सरसों के तेल को धुआं निकलने तक गर्म करना है और ठंडा होने के बाद हम इस तेल को अचार में इस्तेमाल करेंगे। अब हम इस सरसों के तेल में भरवा मिर्ची को डुबोते जाएंगे और बोतल में रखते जाएंगे। मिर्ची का एक लेयर हो जाए तब थोड़ा सा मसाला भी डालते जाएंगे। इसी तरह हम मिर्ची और मसाले का लेयर करते जाएंगे। इस अचार को फ्रीज में साल भर तक ताज़ा रख सकते हो। अगर आपको बाहर रखना है तो आपको अचार डूब जाए उतना तेल डालना होगा और जितना भी मसाला बचा है वो हम इसके ऊपर डाल देंगे। तो यहाँ हमारा बनाने में बहुत ही आसान और बहुत ही चटपटा भरवा मिर्ची का अचार तैयार है, जिसे आप 4 से 5 दिन के बाद खाने में इस्तेमाल कर सकते हो। तो देखा ना दोस्तों, अचार बनाना कितना आसान है। आपको मेरी सभी तरह के अचार की रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स करके जरूर बताइए। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।